तो ये है जी पुराने वाला स्लीप। इसमें इसके इंजन को पानी सही तरह से नहीं पहुंचा है, जिसकी वजह से सीज इसने लगाई है। पिस्टन को अच्छी खासी सी रिंग जो है ना वो चिपक गए थे, वो आपको मैं फिर दिखाऊंगा। बस मेरी वर्कशॉप के ऊपर पड़ा हुआ है पिस्टन इसका, तो यहाँ पर